होता है ये? कॉफ। ओके, और इसको स्नीजिंग भी होती है, बार बार ये कर रहा है आचू। क्या कर रहा है ये? आचू। क्या इसके हाथ में हैंकी है? क्या इसके हाथ में हैंकी है? जब इसने आचू किया था तो आपके ऊपर जर्म्स आए थे? यस, ये ऐसे जर्म्स आए थे, ये जर्म्स आए थे, आए थे, आए थे, जर्म्स आए थे आपको? ये इससे आचू ऐसे किया, जर्म्स आए जर्म्स। अच्छा लगा? नहीं, नहीं, इट्स नॉट गुड, इट्स नॉट गुड। ओके, इट्स नॉट गुड। तो हमें क्या करना है, जब भी हमें या तो कॉफिंग हो रही है या फिर हमें स्नीजिंग हो रही है, आचू ऐसे हो रहा है, तो हमें क्या करना है, we have to always use a hanky। क्या यूज करना है हमें हमेशा? हैंकी। तो अब जब ये ऐसे करके हैंकी यूज करेगा तो इसको जब छींक आएगी तो ही विल डू आचू, और इसके जो सारे जर्म्स है ना वो इस हैंकी में आ जाएंगे, वो किसी और को परेशान नहीं करेंगे। समझ आ रहा है? आपको भी आजकल मौसम ऐसा होती है ना, कॉफिंग होती है, स्नीजिंग होती है, होती है ना? फिर आप क्या करते हो? आप क्या करते हो? ऐसे करते हो आचू, ऐसे करते हो, फिर सारे जर्म्स कहाँ आते हैं? हैंकी में। क्या वो हेल्दी है? क्या वो हाइजीनिक है? अच्छी बात है? नो, बैड हैबिट, इट इज अ बैड हैबिट। तो आपको क्या लाना है अपने साथ में? हैंकी लाना है, और हमें कैसा रहना है? हमेशा साफ रहना है। ओके, अब मैं आपको बताती हूँ हैंकी हमने कैसे लगा के आना है। देखो, ये क्या है? सेफ्टी पिन। इसको क्या बोलते हैं? सेफ्टी पिन। तो सेफ्टी पिन से आपकी मम्मा को बोलो हैंकी को ऐसे लगाएंगी और आपने यहाँ पे टक कर देंगी स्वेटर में। ये करवाती है ना सबको कर। सब देखो यहाँ पे, ये यहाँ पे हैंकी लग गया इसके, और ये